अस्सलामुअलैकुम। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ अपनी बेटी के लिए सूजी का हलवा। आज का दिन मेरा उतना अच्छा नहीं रहा क्योंकि घर में कुछ प्रॉब्लम चल रहा है, इसलिए तो सुबह से मैं वीडियो शूट नहीं कर पा रही थी। आज तो मैंने सोचा शाम में कुछ बना लूँ, तो मैं अपनी बेटी के लिए सूजी का हलवा बना रही थी। बच्चे के लिए बना रही हूँ तो ज़्यादा तामझाम नहीं कर रही हूँ, सिंपल ही बना रही हूँ क्योंकि मेरी बच्ची सादा रहता है तो खा लेती है, नहीं तो नहीं खा पाती है। तो ये देखिए दोस्तों, बन गया हमारा हलवा तैयार है। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।